आप लोगों ने यकीनन आजकल एक ये ऐड तो बहुत देखा होगा जिसमें आपको एक नोज स्ट्रिप दिखाया जा रहा है जो आपके सांस लेने के फ्लो को इजी बनाता है। असल में ये लॉन्च करवाया गया है साइनस पेशेंट्स के लिए और पाकिस्तान में भी एक बड़ी पॉपुलेशन साइनस का शिकार है जो कि रिगार्डलेस ऑफ एनी सीजन सांस लेने में कंटिन्यूस प्रॉब्लम फील करते हैं। कभी उनका राइट नोस्ट्रल बंद, कभी लेफ्ट, तो कभी एक साथ दोनों। अलजैद का जो एयर ह्यूमिडिफायर है ये आपके नोस्ट्रल्स को ही मॉइस्चर प्रोवाइड करके आपके सांस लेने के पैसेज को ईजी करता है और आपको एक खुशगवार माहौल देता है। क्यों? क्योंकि इसके साथ हम आपको देते हैं 3 फ्री फ्रेग्रेंसेस ऊद, सबाया, डिजायर। तो अगर आप भी एक साइनस पेशेंट हैं और इस मसले को हल करना चाह रहे हैं तो आज ही शॉप नाउ के बटन पर क्लिक करें और अलजैद गैलरिया का एयर ह्यूमिडिफायर ऑर्डर करें।